हाय, मेरा नाम जनूम जगताप, मैं ओनर हूँ लक्ष्मी इंडस्ट्रीज का। हम ज्यादा करके ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स में डील करते हैं। जो ऑटोमोबाइल रेडिएटर्स रहते हैं वो कंपोनेंट्स हम प्रोड्यूस करते हैं। मेरा एक्सपीरियंस रियलटेक से बहुत ही अच्छा भी। जब मैंने पहली मशीन ली थी रियलटेक की 2016 में, वो फर्स्ट मशीन थी हमारे यहाँ पे। तो उन तब से हमको प्रोग्रामिंग का सपोर्ट बोलिए, मेंटेनेंस का, सर्विस का सपोर्ट, वो डे वन से बहुत अच्छा मिला है। तो उसके बाद हम वो जो जो क्रिटिकल कंपोनेंट को दिए थे, तो वो क्रिटिकल कंपोनेंट उन्होंने को सेट करके दिया। इसमें बाद में एक बार सेट होने के बाद इन्होंने हमें कॉस्ट पर कंपोनेंट इसमें दिखा के दिया। उसके बाद साइकिल टाइम रिडक्शन वो भी बहुत अच्छे से करके दिया। उनका क्वालिटी ऑफ काम भी बहुत अच्छा है और मेंटेनेंस बहुत कम है। सर्विस बेस्ट सर्विस प्रोवाइडर है अभी तक से मेरे एक्सपीरियंस से। एक बार आपने रियल टेक यूज करके देखिए, आपको उसका बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस। और फ्यूचर में हम अभी लाइट टून के बारे में सोच रहे हैं। नेक्स्ट क्वार्टर ऑफ फाइनेंस ईयर में हम वो लेने वाले हैं। हमारे सर्कल में मैं लेने के बाद धनुष एंटरप्राइजेस उन्होंने भी अभी 8 मशीन बुक की है यूनाइटेड के। इसके बाद मेरे और 2-3 जो फ्रेंड सर्कल में है, उनको भी मैंने सजेस्ट किया है। श्री गणेश इंजीनियरिंग वर्क्स बोसर में है। मेरा मशीन देखने के बाद उन्होंने भी एक मशीन पर खींच दिया, उनके भी 2 हो गए। कॉस्ट वाइज रियलटेक बहुत इफेक्टिव है, कॉस्ट इफेक्टिव है रियलटेक। और साइकिल टाइम रिडक्शन के बारे में तो ये मशीन इसे कहा नहीं कर सकती। मेजर फॉल्ट 2016 के बाद कुछ आया नहीं, अभी तक तो कुछ आया नहीं। अभी तक सब मशीन बहुत अच्छे से और एफिशिएंटली चलते हैं।